आज पूरी रात स्टेशन पे सोना पड़ा। आपको पता है आज पूरे 5 दिन की प्लानिंग के बाद हमें आज दाल मखनी खाने को मिली है। अब आप सोच रहे होंगे ऐसा भी होता है क्या? हमारे नॉर्मल मिडिल क्लास घरों में ना कुछ भी बनने से पहले ऐसे ही होता है भाई। मेरा ना एक फ्रेंड था जिसको दाल मखनी खाने का इतना शौक था, जिस दिन भी सैलरी आती थी ना वो सबसे पहले जाके हल्दीराम्स में ना दाल मखनी और राइस खाता था। अब उसका ये चस्का देखे ना मैंने भी एक दिन हल्दीराम की दाल मखनी राइस ट्राई कर। सच्ची बता रही हूँ, उनकी दाल मखनी इतनी क्रीमी थी ना, मुझे उस दिन से दाल मखनी से प्यार हो गया। अब बातों ही बातों में खाना भी बन गया और मैंने और प्रांशी ने खाना भी खा लिया। अब लगे हाथ ना मैंने सोचा पंकज जी को भी खाना पकड़ा देती हूँ दुकान पे। मुझे ना आकर जल्दी से रेडी होकर ना मम्मी को लेने भी जाना था रेलवे स्टेशन से। अब भाई आज तो हमारी बैंड ही बज गई, ट्रेन इतनी ज्यादा लेट थी ना। खाना खा लिया, पानी पी लिया, पूरा टहल ली, लेकिन भाई ट्रेन आने का नाम ही न ले। फिर फाइनली ट्रेन आ गई, हमने मम्मी को पिक किया। अब उसके बाद ना एक और कांड हो गया भाई, हम लोग चाबी भूल गए गाड़ी में और घर पर आ गए। फिर अंजलि जल्दी से गई, चाबी लेके आई। फिर ऋतिक भी आ गया था। मम्मी ने ना प्रांशी को उसके सारे गिफ्ट जो लेके आई थी ना उज्जैन महाकाल से वो दिए। उसके बाद पंकज जी आ गए थे मुझको लेने के लिए। चलो बस आज का व्लॉग यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।